हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त FBC यानी कि फुल बॉडी केयर चैनल में आपका स्वागत करता हूं। फुल बॉडी केयर यानी कि बॉडी से रिलेटेड किसी भी तरह की समस्या, चाहे वो स्किन के अंदर की हो या स्किन के बाहर की हो, उसका मैं घरेलू तरीके से समाधान आपको इस चैनल पर बताऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो इस सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको बॉडी से रिलेटेड किसी भी समस्या का सॉल्यूशन मैं नए वीडियो के जरिए आप तक जल्दी से जल्दी पहुंचा सकूं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं खांसी को रोकने के 7 घरेलू एवं अचूक उपाय लेकर आया हूं। पहला उपाय, अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा मुंह में रखकर थोड़ी देर चूसने से ही खांसी को हम बंद कर सकते हैं। दूसरा उपाय, अनार के रस को हल्का गुनगुना करके इसका सेवन करने से भी खांसी को दूर भगा सकते हैं। तीसरा उपाय, काली मिर्च को मुंह में रखकर चूसने से भी खांसी में आराम मिलता है। चौथा उपाय, शहद, दिन में 3 बार 1-1 चम्मच शहद का सेवन करने से खांसी को दूर भगाया जा सकता है। पांचवा उपाय, अगर आपको रात में बार बार खांसी हो रही है तो मुंह में लौंग का टुकड़ा रखकर उसे चबाएं, कुछ ही देर में खांसी बंद हो जाएगी। छठवां उपाय, गले में अगर आपका कफ जमा हुआ है तो गर्म पानी पिए एवं खांसी अगर बार बार आ रही हो तो नमक के पानी से गरारे करें। इससे भी गले में आराम मिलता है एवं गले की सूजन को दूर किया जा सकता है। सातवां उपाय, घरेलू एवं सबसे सरल, शहद आधा चम्मच ले एवं प्याज का रस आधा चम्मच ले, दोनों को मिलाकर उसका सेवन करें। इससे खांसी से जल्द ही छुटकारा मिल जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि बॉडी से रिलेटेड किसी भी तरह की प्रॉब्लम का मैं घरेलू सॉल्यूशन आपके तक जल्दी से जल्दी पहुंचा सकूं। और हाँ फ्रेंड्स, बॉडी से रिलेटेड किसी भी तरह की आपको प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं। थैंक यू।